500 रुपये खर्च करके 5,000 रुपये बचाएं, मेरा मकसद यही है। इसी टाइमिंग चेन की वजह से जो है ना एक लंबा मसला बन जाता है, जिसकी वजह से इंजन भी आपको खोलना पड़ जाएगा। तो थोड़ा सा मज़ीद लंबाई करने। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं अभी टीवी 0786। उम्मीद करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, जिस शहर में रहें, अल्लाह पाक आपको खैर और आफियत से रखे। तो एक नए वीडियो के साथ तमाम दोस्तों की खिदमत में मैं हाजिर हुआ हूँ। आज हमारा टॉपिक है होंडा 72 सीसी की टाइमिंग चेन का आवाज़ किस तरीके से ख़त्म किया जाता है और इसमें कौन कौन सी चीज़ तब्दील की जाती है। तो इस वीडियो के अंदर इंशाल्लाह मैं आपको मुकम्मल तफसील समझाऊंगा। एक रिक्वेस्ट है छोटी सी, आप वीडियो शुरू से लेकर एंड तक देखा करें। आप हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब कर देना, लाइक करना, वीडियो को शेयर लाजमी किया करें, कमेंट बॉक्स के अंदर अपना इजहार करना। तो चलते हैं अपने काम की टॉपिक की तरफ। पहले मैं आपको इसका आवाज़ सुनाता हूँ गाड़ी का। तो दोस्तों इसमें आवाज़ देखें आप, ये देखें, सुन सकते हैं आप। इसका आवाज़ को हम बिल्कुल ख़त्म करेंगे और 500 रुपये खर्चा करेंगे, 5,000 रुपये बचाएंगे। 5,000 मकसद यही है। इसी आवाज़ की वजह से आपकी गाड़ी का पूरा इंजन भी खुल सकता है और इसी 500 के अंदर आपकी गाड़ी का इंजन बच भी सकता है। तो इसी 500 के खर्चे के अंदर हम इसको मुकम्मल इंशाल्लाह ओके करेंगे, आवाज़ बिल्कुल ख़त्म करेंगे। तो सबसे पहले इसका जो है मैगल कवर खोल लेना है आग की कीटाणु की मदद से। उसके बाद आगे मज़ीद जो तरीक़ेकार है मैं इंशाल्लाह आपको बता रहा हूँ। ये इसकी गोल ढकनी खोल लेनी है, ठीक है। 10 के पानी की मदद से वहाँ से काबला खोलना था, ये हमने काबला खोल लिया। उसके बाद हमने रूलर रबड़ का जो ये बोल्ट होता है इसको हमने ढीला कर लेना है। उसके बाद हमने पलक पाने की मदद लेनी है मैगल खोलने के लिए। आपके पास पाना नहीं है मैगल का तो आप इस तरीके से मैगल के नट खोल सकते हैं पलक पाने की मदद से, इस तरीके से, ठीक है दोस्तों। ये खुल गया हमारा। इसका मैगल निकालना है, ऐसे पेचकस की मदद लेनी है, थोड़ा सा जोर देना है पेचकस का। उसके बाद हथौड़ी इस्तेमाल करनी है हमने इस तरीके से, ठीक है दोस्तों। ये भी निकल गया। मैगल को घुमा के हमने इसके टाइमिंग जो है ना बिल्कुल परफेक्ट करनी है, टी टाप लेके आनी है। टी टाप के ऊपर मैगल हमने बाहर निकालना है, टाइमिंग भी हमने टी टाप पे खोलनी है और हमने टाइमिंग बांधना भी टी टाप के ऊपर है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हमने इसकी प्लेट खोल लेनी है, थोड़ी सी ऐसे हथौड़ी की मदद लेनी है। इसका नट हमने ऐसे प्रेस करना है। प्रेस करने का मकसद यही है, नट जो है हमारे जल्दी खुल जाते हैं इससे प्रेस करने से। ये देखें नट जल्दी खुल गए। वैसे जो है ज़ोर लगाना पड़ता है या पेचकस वगैरह स्लिप होता है तो उसकी वजह से थोड़ा परेशानी होती है। तो चोट मारने से ये क्या है, परेशानी हमें नहीं होगी, नट हमारे जल्दी खुल जाए। इसकी मदद ले लेंगे। उसके बाद हमने ये कॉइल प्लेट जो है इसकी बाहर निकाल लेनी है इस तरीके से, ठीक है दोस्तों। तो हमने कॉइल निकाल ली। अब मैं आपको दिखा सकता हूँ, ये देखें ये टाइमिंग चेन बिल्कुल इसकी जो है ढीली है, ये देखें, ठीक है दोस्तों। के गिरारी के बोल्ट हैं वो खोलने हमने टी टाबी की मदद से, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से ये हमने बोल्ट खोल लेने हैं। तो टाइमिंग चेन हमने डालनी कैसे है, निकालनी कैसे है, आपने असल ये देखना है तरीक़ेकार। और हालांकि जो मैं बता रहा हूँ 500 रुपये खर्च करके 5,000 रुपये बचाएं, मेरा मकसद यही है। इसी टाइमिंग चेन की वजह से जो है ना एक लंबा मसला बन जाता है, जिसकी वजह से इंजन भी आपको खोलना पड़ जाएगा। तो थोड़ा सा मज़ीद लंबाई करने खर्चे की वजह से आपका इंजन खुल जाए, तो इससे पहले आपने छोटे से फॉल्ट को फ़ौरन हल कर देना है, जिससे कि मतलब आवाज़ ख़त्म हो जाए, आपकी गाड़ी का इंजन सुन हो जाए, ठीक है दोस्तों। अब हमने निकालना है टाइमिंग चेन इस तरीके से, ठीक है। ये देखें ये आ गया, हम ये इस तरीके से रबड़ हमारा बाहर आ गया, ये हमारी टाइमिंग चेन बाहर आ गई। बहुत ईजीली है, कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो मेरे दोस्तों हम टाइमिंग चेन जो डाल रहे हैं होंडा एटलस की टाइमिंग चेन डाल रहे हैं, जापानी टाइमिंग चेन डाल रहे हैं। जापानी टाइमिंग चेन डालने से ये होगा तो इंशाल्लाह ताला साल 1.5 साल तक गाड़ी के अंदर टाइमिंग चेन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बिल्कुल गाड़ी आपकी सुन हो जाएगी, इंजन परफेक्ट इंजन चलेगा आपका। तो ये हम लेके आए दोनों चीज़ें, ठीक है दोस्तों। चेन हमने इस तरीके से मेरे भाई डालनी है, ये देखें बिल्कुल ईजीली टाइमिंग चेन गई, ठीक है। अब हमने टाइमिंग चेन को इस तरीके से लेना है, ऐसे गिरारी के अंदर बिठाना है, ठीक है दोस्त। इस तरीके से हमने टाइमिंग चेन बिठा ली। इससे टाइमिंग चेन बिठाना बहुत आसान है, कोई मुश्किल काम नहीं है। आप किसी मैकेनिक के पास जाने की आपको ज़रूरत नहीं है, आप खुद अपने घर बैठे टाइमिंग चेन तब्दील कर सकते हैं आप अपनी गाड़ी की। और नहीं भी कर सकते हैं तो आपको पता होना चाहिए तो हमारी गाड़ी के अंदर ये आवाज़ किस चीज़ की है।
इससे ये होगा तो आप अपनी गाड़ी का खुद काम तो कर सकेंगे, नहीं भी कर सकेंगे तो किसी मैकेनिक के पास जाएंगे, आपके साथ धोखा नहीं होगा। काम फॉल्ट है तो हमने इसी फॉल्ट को हल करना है, तो मजीद कोई मतलब आपके साथ धोखा नहीं हो सकता है। बड़ा रबड़ है वो भी इसी तरीके से डाल देना है ऐसे, ठीक है। ये आ गया। अब हमने थोड़ी सी टाइमिंग चेन यहाँ से गिर गई थी ना, हमने इसको उठा लेना है टाइमिंग चेन को। रूलर रबड़ अंदर डाला है ना, उसका बोल्ट हमने डालना है, इस तरीके से रखना है। उसके बाद 2 फिंगर अंदर लेने हैं हमने, उसके बाद इसके दोनों फिंगरों की मदद से ना हमने ये बोल्ट लगा देना है। रबड़ जो है ना आपने अंदाज़ा लगाना है परफेक्ट तरीके से बोल्ट के अंदर आ जाए, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है बोल्ट तो लग जाता है, रबड़ आगे पीछे हो जाती है, जिसमें बोल्ट की जगह पे रबड़ नहीं होती है, जिसकी वजह से फिर ये रबड़ जो है कट जाता है। उसकी वजह से फिर आपकी गाड़ी की टाइमिंग चेन आवाज़ करने लग जाएगी और इससे नुकसान भी होगा। ये जाके गिरारियों में रबड़ फंस जाएगा, जिसकी वजह से जो है मतलब दूसरा नुकसान भी हो जाएगा। किसान को हम बचाने के चक्कर में फिर दूसरा नुकसान हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये हमने रबड़ लगा लिया, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से लग चुका है। दोस्तों टाइमिंग आगे बांधने के लिए मैं आपको एक तरीक़ेकार बता दूं, क्योंकि मेन होती है गाड़ी की टाइमिंग चेन डालना। टाइमिंग चेन डालने के बाद उसके बाद है टाइमिंग। हमारी टाइमिंग परफेक्ट बंधी जाएगी तो टाइमिंग चेन का आवाज़ भी नहीं होगा गाड़ी के अंदर, और गाड़ी चलने में भी परफेक्ट होगी। मतलब मेरे कहने का मकसद ये है, मिसिंग वगैरह कुछ भी आपकी गाड़ी नहीं करेगी, जिसकी वजह से आपकी गाड़ी जो है ना बिल्कुल क्लियर चलेगी और शोर शराबा भी इंजन का ख़त्म हो जाएगा। तो ये हमें टाइमिंग बांधने का तरीक़ेकार ये है, ये देखें हेड के ऊपर निशान है और ये टाइमिंग के गिरारी के ऊपर निशान है, दोनों ये बराबर होने चाहिए। और यहाँ से टी टाप जो है हमारी बराबर होनी चाहिए, ये टी टाप है। ठीक है, मैं एक मैगड़ आपको दिखा देता हूँ खोल के। ये देखें, ये टी टाप का निशान और ये इंजन का जो निशान है पीस के ऊपर, ये दोनों बराबर होने चाहिए। ये दोनों बराबर होंगे तो टाइमिंग जो है परफेक्ट बंधी जाएगी गाड़ी की, जिसकी वजह से आपकी गाड़ी के अंदर कोई भी डिफेक्ट नहीं आएगा, कोई आपको परेशानी नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, ये एक गाता ना ऊपर होना चाहिए, ना एक गाता आपकी गाड़ी का टाइमिंग का नीचे होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो टाइमिंग बिल्कुल मैंने परफेक्ट बांधी है इसकी। जैसे हम टाइमिंग चेन बांधते हैं वही तरीक़ेकार मैं आप लोगों को बताता हूँ टाइमिंग बांधने का। कोई इसके अंदर मेरी एडिटिंग वगैरह नहीं होती है, कोई नहीं। तो मैं वीडियो के अंदर एक चीज़ आपको दिखाता हूँ, वीडियो के बाद मैं दोबारा उसको तब्दील कर देता हूँ। ये इसका कोई मेरे भाई मेरे पास चक्कर नहीं होता है, जो तरीक़ेकार है वही तरीक़ेकार मैं आपको बताता हूँ। यहाँ से हमने टाइमिंग चेन क्लियर कर दी है, अब वहाँ से जाएंगे थोड़ी स्टार्ट करके इंशाल्लाह हम आपको गाड़ी चेक करवाएंगे। ढकनी भी लगा देते हैं हाथों हाथ। ये जैसे आप लोग नहीं ये नहीं कहें तो यार पता नहीं यहाँ से इन्होंने खोली थी दोबारा, पता नहीं क्या किया होगा। तो मेरे भाई यही तरीक़ेकार था जो आपको मैंने बताया, इसी तरीक़ेकार से मैं भी काम कर रहा हूँ, फिटिंग कर रहा हूँ, तब्दीली वगैरह इसके अंदर क्लियर कर दी। अब यहाँ से हम आ गए, मैगड़ा आपके सामने हमने निकाल लिया है। इसका जो ठोकर रबड़ है, ये कहता था हम ठोकर रबड़ भी इसका न्यू डाल रहे हैं। ठीक है दोस्तों, ये ठोकर रबड़ है इसका, ये भी हम न्यू डाल देते हैं। टाइमिंग चेन का स्प्रिंग है, टाइमिंग चेन का स्प्रिंग इसके नीचे से हमने बोल्ट लगा देना है इसका। ठीक है दोस्तों, हमने इस तरीके से बोल्ट लगा दिया इसका। मतलब कोई भी मुश्किल काम नहीं होता है करने के लिए, कोई करना चाहे तो कोई मुश्किल काम नहीं होता है। ठीक है, अब मैं आपको टाइमिंग चेन दिखा देता हूँ। देखें, ओके हो गई, बिल्कुल टाइट हो गई टाइमिंग चेन। मतलब कोई भी इसके अंदर अब गुंजाइश नहीं है कोई आवाज़ करने की या शोर करने की। सील भी हम न्यू लेके आए हैं और एक सील भी न्यू लगा देते हैं इसकी, क्योंकि न्यू इसीलिए लगा रहे हैं क्योंकि यहाँ से फिर लीक नहीं करे, दोबारा न खोलना पड़े, तो इसलिए हम उसको और एक सील भी न्यू लगा देते हैं। थोड़ी सी सोल्यूशन भी लगा देंगे, लगा देते हैं ना। सोल्यूशन लगाने का मेरा मकसद यही है कि जैसे कि दोबारा लीक नहीं करे और दोबारा डबल मेहनत नहीं करनी पड़े। आपने भी करना है काम तो इस तरीके से आप सोल्यूशन लगा देना, जिससे कि आपको दोबारा न खोलना पड़े। ठीक है दोस्तों, ये लगा ली हमने। जैसे कि प्लेट हमने खोली थी वैसे ही हमने प्लेट लगा देनी है। कोई भी मतलब तकलीफ वाला काम इसके अंदर नहीं है, जैसे आप खोलें वैसे आप फिट कर सकते हैं इसे। प्लेट को लगाने के लिए स्क्रूओं को टाइट किया जाता है। ठीक है दोस्तों, स्क्रूओं को टाइट करके प्लेट बिठाई जाएगी, उससे प्लेट हमारी ईजी बैठ जाती है। स्क्रू हमने लगा लिया था, अब नीचे का स्क्रू भी लगा देते हैं। दोनों स्क्रू हमने लगा दिए, इसके दोनों बराबर टाइट भी कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हमने इसकी न्यूट्रल की तार लगाते हैं। ठीक है दोस्तों, ये हमारी न्यूट्रल की तार भी लग गई। अब अपने मैगनेट जैसे खोला था वैसे ही हमने लगा देना है, वैसे ही टाइट करना है जिस तरीके से हमने मैगनेट को खोला था। आपके पास पानी नहीं है, कोई मुश्किल काम नहीं है, जिस तरीके से मैंने खोला इस तरीके से आप
दोबारा मैग्नेट लगा भी सकते हैं, कोई मुश्किल काम नहीं है। इस तरीके से हमने गोटी फंसा ली है। अब हमने मैग्नेट का नट टाइट करना है सीधे आंच पे। ओके दोस्तों, मैग्नेट का नट टाइट हो चुका है। अब मैं गाड़ी आपको स्टार्ट करके चेक करवाऊंगा। इंशाल्लाह ताला गाड़ी के अंदर रिजल्ट भी होगा और इंशाल्लाह इंजन फुल भी होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह भाई, ये वही गाड़ी है आपके सामने। हमने आपको पहले आवाज़ चेक करवाया, अब आपके सामने हमने जो भी काम करना था हमने आपके सामने काम किया। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी ने रिजल्ट दिया है, बिल्कुल आवाज़ नहीं है, बिल्कुल खामोश हो चुकी है, सुन हो चुकी है। तो सिर्फ मैंने जो आपको बताया यही काम करना है, इंजन आपकी सुन हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो हमारी आपको अच्छी लगी होगी। आप हमारे चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब कर देना, लाइक करना, वीडियो को शेयर लाजमी किया करें, कमेंट बॉक्स के अंदर अपना इज़हार करना। अल्लाह पाक आप लोगों को जज़ाए खैर दे।